हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम हरिंदर राणा है। आई एम फ्रॉम राणा इंजीनियरिंग वर्क्स। आई एम ए सेल्स एंड मार्केटिंग। आई एम वर्किंग माय डेजिग्नेशन। हम सीएनसी के हाइड्रोलिक चक्र रिपेयर भी करते हैं और नए चक्के बनाते भी हैं। बेसिकली कस्टमर को सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आती है उनके स्पेयर पार्ट्स के लिए, जैसा कि हम मास्टर जॉर्ज वगैरह हो गए, ग्रीस निप्पल है, ये हमारे निप्पल है, कूलेंट वाली बॉल। कस्टमर सबसे ज्यादा परेशान होता है जो चाइल्ड पार्ट्स वगैरह होते हैं ना, हमारे ये मिलने में काफी दिक्कतें आती है उनको। जैसे हमारे पास डस्ट कवर, नट प्लेट, टी नट्स, स्लीव्स, फ्लैंज प्लेट आदि में हम डील करते हैं। और जो पुराने चक्के होते हैं ना, उनको रिपेयर करते हैं। पुराने चक्के जैसे कि पुराने चक्के की आईडी खराब हो जाती है, उनको ग्राइंड करना, चक्के की स्लाइड ग्राइंड करना, उसी के हिसाब से उसमें मास्टर जॉब डालना आदि काम हम अपने इन हाउस ही करते हैं। पुराने चक्के के साथ साथ हम ये नए चक्के भी बनाते हैं। इसमें हम 5 इंची, 6 इंची, 8 इंची और 10 इंची से लेकर 12 इंची तक बनाते हैं। ये हमारा पावर चक है जो हम अपने नाम से बनाते हैं, जिसका नाम का ब्रांड है जैडॉन हाइड्रोलिक्स। हम अपना प्रोडक्ट जैडॉन हाइड्रोलिक्स के नाम से बनाते हैं। इसमें 3 तरीके के मॉडल होते हैं, 2जा, 3जा, 4जा। ये सीएनसी पे प्रोडक्ट को क्लेम करने का काम करता है। अगर आपको कभी भी मुझसे कांटेक्ट करना हो तो नंबर 9899286311 है।